जंगल में एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। उसका सपना था आसमान में ऊंचा उड़ना। अन्य पक्षी उसे चिढ़ाते, अरे तू तो कभी ऊंचाई तक नहीं पहुंच पाएगी। लेकिन चिड़िया हार नहीं मानी। वो रोज छोटे छोटे फासले उड़कर अभ्यास करती रही। एक दिन भयंकर तूफान आया। बड़े बड़े पक्षी डरकर पेड़ों में छिप गए। लेकिन वही छोटी चिड़िया साहस से पंख फैलाकर तूफान को पार करती गई और बादलों के ऊपर निकल गई। उस दिन सबने देखा